शहरातील हजरत टिपू सुलतान युवा मंच आणि परभणी शहरातील विविध सामाजिक संघटनेच्या वतीने आगामी बॉलिवूड चित्रपट हमारे बारा चित्रपटावर बंदी आणि संबंधित लोकांवर कायदेशीर कारवाई करण्यात यावी या चित्रपटावर गुन्हा दाखल करण्याची मागणी करण्यात आली असून सेन्सर बोर्डाने या चित्रपटावर तात्काळ बंदी घालावी आणि तो देशभर प्रदर्शित होण्यापासून रोखावा या मागणीचं निवेदन जिल्हाधिकारी यांना देण्यात आलं दिलेल्या निवेदनावर असे नमूद करण्यात आलं की या चित्रपटावर बंदी घालण्यासाठी मुंबई उच्च न्यायालयाच्या औरंगाबाद खंडपीठात याचिका दाखल करण्याची तयारी सुरू असून ऍडव्होकेट सहीद एस शेख यांच्या मार्फत योग्य ती कारवाई सुरू असल्याचे निवेदनात नमूद करण्यात आले आहे या निवेदनावर समाजसेवक सय्यद कादर ऍडव्होकेट आसिफ पटेल सह महिलांच्या स्वाक्षऱ्या आहेत आज हमने कलेक्टर साहब को एक निवेदन दिया है निवेदन के अंदर हमारी मांग ये है कि एक फिल्म आ रही है हम दो हमारे बारा ये फिल्म को हम लोग प्रोटेस्ट करते हैं ये फिल्म के अंदर इस्लाम का मजाक उड़ाया गया है कुरान की आयतों को तोड़ मोड़ के बताया गया है जैसे कि इस्लाम के अंदर एक वाद इस्लाम मजहब है कि महिलाओं को माँ का सम्मान दिया माँ के ख़दमों के नीचे जन्नत रहती है हमारा अकीदा है तो वैसे ही जो महिला शादी करती है महिला को पूरा अधिकार है कि महिला को जो शौर पसंद है वो उससे निकाह कर सकती है और वो तीसरी बात कि बाप के प्रॉपर्टी के अंदर से लड़की को पूरा के पूरा अधिकार है कि उसको प्रॉपर्टी के अंदर से हिस्सा मिलना चाहिए हर जगह महिलाओं का इस्लाम ने सम्मान रखा है और हालिया दिन के अंदर जो फ़िल्म के अंदर जो चीज़ें बता के मुसलमानों को बदनाम करने के लोग जो साजिश कर रहे हैं हम आ, आपके मीडियम के माध्यम से हमारे गृह मंत्री से डिमांड करते हैं कि जो लोग ये फिल्म निकाल रहे हैं उनके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए टेलर पे फिल्म पे डायरेक्टर पे प्रोड्यूसर पे एक्टर पे आप लोग गुना दाखिल करिए और वो फिल्म यहाँ महाराष्ट्र में इंशाल्लाह हम लोग चलने नहीं देंगे और फिल्म को बंद करने के वास्ते हम लोग हर तरीके का प्रोटेस्ट करेंगे इंशाल्लाह प्रतिनिधि रियाज कुरैशी सह मियाबोली जोशी डीएलपी न्यूज़ पर न्यूज़